स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ शांति शांति शांति। धीरे से दोनों हाथों को उठाएं, आपस में हथेलियों को मिलाएं, घर्षण करें। आई हुई ऊर्जा को अपने चेहरे पर, अपने शरीर के समस्त अंगों पर धारण करें। पहली दोनों उंगलियों से अपनी पलकों को सहलाएं, नेत्रों को खोलें। आप सभी को सादर प्रणाम। आप सभी का स्वागत है पीएमसी हिंदी के खास कार्यक्रम में, जिसका नाम है योग है जीवन। और आज हम बात करेंगे कफ की। जी हाँ, कफ केवल खांसी, नज़ला, जुकाम ही नहीं है। कफ का हमारे शरीर में एक मुख्य कार्य होता है। आयुर्वेद के सिद्धांत के अनुसार यदि हमारे शरीर को स्वस्थ रखना है तो हमें वात, पित्त और कफ तीनों को संतुलित रखना होगा। और तीनों को संतुलित रखने का तरीका है कि यह तीनों सम अवस्था में रहें। यदि किसी भी एक तत्व की अधिकता या कमी हुई तो हमारे शरीर का संतुलन बिगड़ जाएगा। हमारे गले में बहुत छोटी छोटी ग्रंथियां होती हैं, जिनसे एक सेकंड में 10 से 12 बार श्लेष्मा उत्पन्न होता है। श्लेष्मा एक संयोजक तत्व है जो कि हमारे गले को गीला रखने में सहायक करता है। जब यह श्लेष्मा में विकार उत्पन्न हो जाता है तब यह कफ कहलाता है। श्लेष्मा हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक है। बहुत सारे महत्वपूर्ण कार्यों को यह प्रतिपादित करता है। हमारे शरीर में सभी संधियों को, अर्थात सभी जोड़ों में चिकनाई का कार्य करता है। जैसे किसी मशीन को ग्रीस की आवश्यकता होती है चलने के लिए, उसी प्रकार हमारे शरीर को कफ की आवश्यकता होती है। हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है यह कफ, अर्थात श्लेष्मा। तो चलते हैं आज की सूक्ष्म क्रियाओं की ओर। इसके बारे में और बातें करते रहेंगे सूक्ष्म क्रियाओं के बाद। तो दोनों पैरों को सीधा कर लीजिए। जैसे कि कफ हमें लेथार्जिक बनाता है, हमारे शरीर में आलस्य लाता है, तो आज के सूक्ष्म अभ्यास हम थोड़े इस प्रकार के करेंगे जो हमारे शरीर से आलस्य को भगा दे। तो अपने दोनों हाथ रखिए अपने घुटनों के पास। पहले पैर की उंगलियों को चलाइए, थोड़ा सा पंजों को चलाइए। पंजों को गोल घुमाइए। विपरीत दिशा से घुमाइए। अब आ जाइए मध्य में। दोनों हाथ घुटनों के दाएं बाएं रखिए। अब अपनी दाई टांग को उठा लीजिए ऊपर और पंजे को खींचिए और चलाइए। 1 2 3 4 5। अब वापस, अब बाई टांग को उठाइए ऊपर और चलाइए। 1 2 3 4 5। वापस, अब दाई टांग को मोड़िए और सीधा कीजिए। कैसे? 1 2 3 4 5। 1 2 3 4 5। अब अपनी दाई टांग को मोड़ लीजिए इस प्रकार घुटने से, तलवे के नीचे पकड़ बनाइए। श्वास भरते हुए टांग को सीधा कर दीजिए। रुकिए यहाँ पर 5 सेकेंड। 1 2 3 4
5, वापस। अब किस तरह से आपको घुमाना है इसे, जैसे हम साइकिल में पैडल मारते हैं, इस तरह से। 1 2 3 4 5। अब इसे विपरीत दिशा से भी घुमाना है, उल्टा से। कैसे? ऐसे। 1 2 3 4 और ये लास्ट 5। आएंगे वापस। अब यही क्रिया हम अपने लेफ्ट लेग से करेंगे। मोड़िए घुटने से, पकड़ बनाइए, श्वास भरिए और ऊपर उठा दीजिए। 1 2 3 4 5। अब कैसे करेंगे? इसको नीचे लाएंगे और साइकिल की तरह पैडल मारेंगे इसमें, ऐसे। 1 2 3 4 और ये 5। अब विपरीत दिशा से घुमाइए। 1 2 3 4 और ये लास्ट 5। आएंगे वापस। दोनों टांगों को ढीला छोड़िए, दोनों हाथ पीछे रखिए। दंडासन में एक बार गहरा सांस भरिए और छोड़िए। गर्दन हल्की सी ऊपर, गहरा सांस लीजिए और छोड़िए। फिर से सांस भरिए और छोड़िए। चलिए आगे चलते हैं। दोनों पैर मिलाइए। अब दोनों हाथों को इस तरह से आपस में उंगलियों को फंसा लीजिए। श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ जाइए, चक्की चालन क्रिया करेंगे। और पीछे छोड़ते हुए आगे, बढ़ते हुए पीछे। 1 2 3 4 5। अब विपरीत दिशा से घुमाएंगे। 1 2 3 और ये 4, लास्ट हमारा 5। ढीला छोड़े, गहरा सांस भरें और छोड़े। फिर से सांस भरें और छोड़े। अब बैठेंगे पद्मासन में। तो सूक्ष्म अभ्यासों के बाद लेते हैं छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद आसनों के अभ्यास में फिर मिलेंगे। तो थोड़े से सूक्ष्म अभ्यास हम करते हैं खड़े होकर, जिसमें सबसे पहले करते हैं स्पॉट जॉगिंग। मतलब अपने ही स्थान पर हमने जॉग करना है। कैसे? एड़ियों को थोड़ा सा उठा दीजिए, दोनों हाथों को चलाइए। इसकी जो स्पीड है, गति, आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। तो थोड़ा सा दौड़ लगाइए, अपनी ही जगह पर चलना है। अगर बढ़ा सकते हैं तो थोड़ी सी स्पीड और बढ़ाएं। और तेज और विश्राम, रिलैक्स। डीप इनहेल एंड एक्सहेल। हृदय की धड़कन को सामान्य होने दें। गहरा सांस लें और छोड़ें। फिर से सांस भरें और छोड़ें। तो चलते हैं अगले अभ्यास पर। करेंगे थोड़े से जंपिंग जैक्स। जंपिंग जैक्स में क्या करते हैं हम लोग? ऊपर नीचे, ठीक है। यदि आपसे इस तरीके से ना भी हो पाए तो आपको कैसे करना है? 1 2, ठीक है। तो जैसे आप चाहे वैसे करते हैं। आपको अपने सामर्थ्य के अनुसार करना है। हम दोनों तरह से करके दिखाएंगे, पहले फास्ट और फिर स्लो। ओके, रेडी, स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। डीप इनहेल एंड एक्सहेल। सांस भरें और छोड़ें।
इसे आप 10 की संख्या से ज़्यादा भी कर सकते हैं, 20, 30 या 50, जैसे आप अपने अंदर अपनी शक्ति महसूस करें। अब स्लो मोशन में कैसे करना है? एक, राइट लेग को बाहर ले गए, दोनों हाथ ऊपर जोड़े। अब लेफ्ट लेग को 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। अब रिलैक्स, डीप इनहेल एंड एक्सहेल। श्वास भरें और छोड़ें। जिन्हें कफ की समस्या ज़्यादा होती है तो थोड़ा सा भी एग्रेशन या थोड़ा सा भी ज़्यादा अपने शरीर को हिलाते हैं तो खांसी आने लगती है या फिर कफ उखड़ने लगता है। तो दोनों अवस्थाओं में जॉगिंग भी आप धीरे धीरे कर सकते हैं और जंपिंग जैक्स को भी आप धीरे धीरे कर सकते हैं। जैसा आपका बॉडी आपको अलाउ करे उस तरीके से करें। चलते हैं आसनों की ओर, जिसमें सबसे पहले करते हैं सूर्य नमस्कार का अभ्यास। तो आसन के अगले भाग में आ जाएं। आसन में के अगले भाग में हमें क्यों आना होता है? यदि हम बीच से सूर्य नमस्कार को शुरू किया तो हमारा पैर हमारी मैट से बाहर जाएगा, और या फिर हमने ज़्यादा आगे से शुरू किया तो हमारा सर मैट से बाहर जाएगा। तो अपने इस तरह से आसन का चयन कर लें। आसन के अगले भाग में आए, दोनों हाथ शरीर के साथ रखें, श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ले जाएं ऊपर, प्रणाम मुद्रा बनाएं और वक्ष के मध्य लाएं। नेत्रों को बंद करें और सूर्यदेव का ध्यान करें एक मित्र के रूप में। ओम मित्राय नमः। एक बार और दोहराएं, ओम मित्राय नमः। अब धीरे धीरे दोनों हाथों को ले जाएं ऊपर, बाजू को कान से सटाएं, गर्दन कमर कंधे से पीछे जाएं, हस्तोत्तानासन। धीरे धीरे श्वास छोड़ते हुए लोअर बैक से आगे आए, दोनों हाथ अपने दोनों पंजों के दाएं बाएं जमा दें, माथे को अंदर ले जाएं, दाई टांग को अधिक से अधिक पीछे की ओर लेकर जाएं, बाएं घुटने को नीचे की तरफ झुकाएं, गर्दन ऊपर, कमर को अधिक से अधिक नीचे, पीछे वाली टांग का घुटना आसन से थोड़ा उठा रहे। अब आगे वाली टांग को भी ले जाएं पीछे की ओर, आ जाएं पर्वतासन में। गर्दन को अधिक से अधिक नीचे की ओर झुकाएं, ठोड़ी को कंठकूप में लगाएं, दोनों टांगें सीधी हो, पंजे और एड़ी दोनों आसन पर। अब धीरे धीरे सीधी सरल रेखा में आते हुए आ जाएं अष्टांग नमस्कार में। पहले घुटनों को आसन पर लाएं, मध्य भाग को उठाएं, वक्ष को लाएं, ठोड़ी या माथा अपने सुविधानुसार रखें, कोहनी आपकी दोनों आसन पर खड़ी रहे। अष्टांग नमस्कार, 8 लिम्ब पोज। अब धीरे धीरे अपने पूरे शरीर को आसन पर रखें, आगे की ओर धड़ वाले भाग को धकेलते हुए आ जाएं भुजंग आसन में, कोबरा पोज। गर्दन को पीछे और नाभि को नीचे की तरफ दबाव बनाएं। अब अपने पैर के पंजे खड़े करें, दबाव बनाएं और सीधा पर्वतासन में आए। टांगे घुटनों से सीधी, सर अंदर की तरफ दबा हुआ, शोल्डर्स को भी अंदर की तरफ दबाएं, पृष्ठ भाग को ऊपर से ऊपर उठाएं। अब अपनी दाई टांग को दोनों हाथों के बीच में आगे की ओर लाएं, पीछे वाली टांग का पंजा पीछे की तरफ खींचे, कमर को नीचे, गर्दन को ऊपर खींचे। अब पीछे वाली टांग को आगे वाली टांग के साथ आगे लाएं, पादहस्त आसन। धीरे धीरे श्वास भरते हुए अपने कमर को सीधा करें, दोनों हाथों को ले जाएं ऊपर की ओर, गर्दन कमर कंधा पीछे की ओर, हस्तोत्तानासन।
शरीर को सीधा करें, प्रणाम मुद्रा बनाएं, अपने वक्ष के मध्य लाएं, सूर्य नमस्कार की क्रिया को पूर्ण करें। मंत्र को दोहराएं, ओम भास्कराय नमः। ओम भास्कराय नमः। श्वास भरें फिर से। ओम भास्कराय नमः। अब धीरे धीरे दोनों हाथों को ले जाएं ऊपर की ओर। दाएं बाएं से दोनों हाथ लाएं नीचे। आसन पर बैठें और आसन पर लेट जाएं। लघु शवासन। गहरा लंबा श्वास भरें और छोड़ें। फिर से श्वास भरें और छोड़ें। तो बैठने वाले आसनों में हम लेंगे आकर्ण्य धनुरासन का अभ्यास। आकर्ण्य धनुरासन के लिए दोनों टांगों को सीधा कर लेते हैं। अब दाई टांग को घुटने से मोड़कर बाई टांग पर उसकी एड़ी रख लेते हैं, बाई टांग की जंघा पर। अब आपको क्या करना है, अपने राइट हैंड से दाएं हाथ से बाएं पैर का अंगूठा पकड़ना है और बाएं हाथ से अपने दाएं पैर का अंगूठा इस तरह से क्रॉस बनाना है आपको। देखिए, उल्टे से सीधे का और सीधे से उल्टे का, इस तरह से आपको दोनों उंगलियों के बीच में अपने पैर के अंगूठों को इस तरह फंसाना है। अब श्वास भरिए और अपने जो आपने टांग मोड़ रखी है उसके पंजे को ऊपर की तरफ उठाइए। उठाना इस प्रकार है कि आपकी कोहनी ऊपर की तरफ रहे। श्वास भरिए और उठाइए ऊपर। अब रुकिए यहाँ पर। यदि आपसे ये क्रिया नहीं की जाती, आपसे दोनों पैर के अंगूठे नहीं पकड़े जाते, तो सुविधा के लिए आप जो सीधी टांग है उसके पैर के अंगूठे को छोड़ें और अपने हाथ को यहाँ से निकालें और रीढ़ के नीचे रखें और ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर ला सकते हैं। धीरे धीरे अभ्यास से आप दोनों पैर के अंगूठे पकड़ने लगेंगे। वैसे पूर्णता की क्रिया इसी प्रकार है। तो श्वास भरें और प्रयास करें कि इसी क्रिया में आप रुक पाए। 1 2 3 4 और 5। धीरे धीरे आएंगे वापस। अब विपरीत ओर से इसी क्रिया को करेंगे। उल्टी टांग को घुटने से मोड़ें। अब बाएं हाथ से दाएं पैर का अंगूठा और दाएं हाथ से बाएं पैर का अंगूठा पकड़े। श्वास भरें और उठाएं अपनी टांग को ऊपर। कोहनी ऊपर की ओर, दोनों पैर के अंगूठे खींचे हुए। रुकने का प्रयास करें। 1 2 3 4 5। आपको अपने पैर के अंगूठे को कान के पास तक लाने का प्रयास करना है। धीरे धीरे वापस। दोनों टांगें सीधी करें, दोनों हाथ रखें दाईं ओर और आ जाएं वज्रासन में। वज्रासन में आकर विश्राम करें। लंबा गहरा सांस भरें और छोड़ें। फिर से सांस भरें और छोड़ें। अगले आसन पर चलते हैं जिसका नाम है उष्ट्रासन। उष्ट्रासन त्रिदोष नाशक है, अर्थात वात पित्त कफ तीनों को बैलेंस करता है। उष्ट्रासन के लिए आप दोनों घुटनों पर खड़े हो जाएं। अपने दोनों पैरों में भी पीछे से उतना ही फासला बनाएं। अब दोनों हाथ आपके शरीर के साथ हैं, इनको रखें कमर पर। कुछ इस प्रकार कि अंगूठा आपकी रीढ़ की निचली गोटी पर हो और उंगलियां आगे की ओर हो। अब श्वास भरें और धीरे धीरे अपनी गर्दन कमर कंधे को पीछे की तरफ लेकर जाएं। अब अपने दोनों हाथ अपनी कमर से हटाकर अपने तलवों पर लेकर जाएं। यदि आप दोनों हाथ एक बारी में नहीं ले जा सकते तो चिंता ना करें। पहले एक हाथ को ले जाएं और एक हाथ कमर पर रखें। जैसे दाएं हाथ को ले गए, 5 सेकंड तक रुकें। उसके बाद दाएं हाथ को कमर पर ले आए, फिर बाएं हाथ को ले जाएं एड़ी पर, फिर 5 सेकंड तक रुकें और फिर वापस। और अगर आप दोनों हाथों से एक साथ कर सकते हैं तो बहुत ही बढ़िया। चलिए करते हैं अभ्यास। दोनों हाथों को तलवों पर इस तरह ले जाएं, फैला दीजिए। अब आसन में रुके। इस प्रयास में आपकी जंघाएं पीछे चली जाती हैं। आपकी थाइस को आगे खींच कर रखिए।
1 2 3 4 5। कम से कम 5 सेकंड रुकना है। धीरे धीरे आएंगे वापस। पहले एक हाथ को कमर पे रखिए, दूसरे को कमर पे रखिए। धीरे धीरे कमर को सीधा कीजिए, दोनों घुटनों को मिलाइए और आ जाइए वज्रासन में। लंबा गहरा सांस भरिए और छोड़िए। फिर से श्वास को भरिए और छोड़िए। उष्ट्रासन के बाद लेते हैं शशकासन का अभ्यास। शशकासन के लिए इसी तरह वज्रासन में बैठे, दोनों हाथों को ले जाएं ऊपर की ओर। अब श्वास छोड़ते हुए आए आगे की ओर। प्रयास करें कि आपका माथा आसन पर लग जाए। पृष्ठभाग एड़ियों से लगा रहे। अब रुके यहां पर। श्वास भरते हुए वापस। दोनों हाथ सामने से वापस लाएं। गहरा सांस भरें और छोड़ें। लेते हैं आगे मंडूकासन का अभ्यास। मंडूकासन के लिए आपको वज्रासन में बैठना है। वज्रासन के बाद दोनों हाथों को लाएं आगे की तरफ, इस तरह से खींचे दोनों हाथों को आगे की ओर अधिक से अधिक। अब अंगूठा अंदर करें और यौगिक फिस्ट बनाएं इस प्रकार से। चारों उंगलियां अंगूठे पर लपेट दें। अब दोनों हाथों को लगाएं नाभि के दाएं बाएं इस तरह से। अंगूठे के मूल से आपको अपने नाभि के दाएं बाएं लगाना है, अर्थात अपने सेंटर पार्ट को छोड़कर राइट हैंड राइट साइड, लेफ्ट हैंड लेफ्ट साइड। अब सांस भरिए, इनहेल कीजिए और पेट में अपनी मुट्ठियों को दबाइए भरे हुए सांस में। अब गर्दन को कीजिए पीछे और श्वास को छोड़ते हुए आगे की तरफ आइए। ऑटोमेटिकली ये मुट्ठियां आपके पेट में चली जाएंगी इस प्रकार से। अब यहाँ पर रुकिए, कम से कम 5 सेकंड रुकिए। आपका पृष्ठभाग आपकी एड़ियों से लगा हुआ है और मुट्ठियां आपके पेट में दबी हुई है। गर्दन पीछे की ओर। छोटा छोटा श्वास आप निहाल ले सकते हैं और छोड़ सकते हैं। धीरे धीरे श्वास भरते हुए आएंगे वापस। याद रखिए 5 सेकंड हमारा मिनिमम टाइम है। यदि आप इससे ज़्यादा देर रुक सकते हैं तो अभ्यास कीजिए इससे ज़्यादा देर रुकने का। दोनों हाथ आगे बढ़ाते हुए आ जाइए पेट के बल। लेंगे मकरासन में विश्राम। अपने बाएं हाथ को दाएं हाथ पर रखें, अपने माथे को रखिए, दोनों पैर पीछे से खोलें, गहरा सांस भरें और छोड़ें। फिर से श्वास भरें और छोड़ें। चलते हैं आगे की ओर। लेंगे त्रियक भुजंगासन का अभ्यास। त्रियक भुजंगासन के लिए अपने दोनों हाथों को अपने वक्षस्थल के साथ लाएं। कोहनियाँ आपकी खड़ी हुई, ठोड़ी आपकी आसन पर। श्वास भरते हुए अपनी ठोड़ी को उठाएं ऊपर। श्वास भरते हुए धड़ को उठाएं ऊपर। गर्दन को अधिक से अधिक पीछे देखें, पीछे की तरफ मोड़ें। अब धीरे धीरे अपनी गर्दन को घुमाएं दाईं ओर और अपनी बाईं एड़ी को देखने का प्रयास करें। अधिक से अधिक दिशा की गहराई में देखने का प्रयास करें। अब धीरे धीरे आएंगे मध्य में, जाएं बाईं ओर, रुके यहाँ पर। देखें अपने दाएं पैर की एड़ी। धीरे धीरे मध्य में आए। एक बार और अभ्यास करेंगे। दाईं ओर घूमें, देखिए पीछे की ओर। धीरे धीरे आए मध्य में, जाए बाईं ओर, मध्य में,
गर्दन को पीछे की तरफ झुकाएं। श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे वापस आए। लेंगे शिथिलासन। दाईं ओर से राइट हैंड एकदम सीधा, राइट लेग सीधा, लेफ्ट हैंड मुड़ा हुआ और लेफ्ट लेग मुड़ा हुआ। एक बार गहरा सांस भरें और छोड़ें। राइट ईयर आपका मैट पर। गहरा सांस भरें और छोड़ें। श्वासें सामान्य हो गई। श्वासें सामान्य है। चलते हैं अगले आसन में। लेंगे तैराकी आसन का अभ्यास। तैराकी आसन के लिए दोनों हाथ आगे, दोनों पैर पीछे मिले हुए, दोनों हाथों को उठाएं ऊपर, दोनों पैरों को ऊपर उठाएं और जिस प्रकार हम स्विमिंग करते हैं, तैराकी करते हैं, आपको उसी प्रकार दोनों हाथ और दोनों पैर चलाने हैं। कैसे? इस प्रकार 1 2 3 4 5। इसी तरह से आपको एक बार आगे की ओर झुकना है, एक बार पीछे की ओर से अपनी दोनों मिली हुई टांगें उठानी है। टांगों को घुटनों से मोड़कर नहीं उठाना है, अपनी थाइस को सीधा रख के उठाना है। तो एक बार और अभ्यास करते हैं इसी आसन का। दोनों हाथ आगे लाइए, थोड़ी को आसन पे रखिए, श्वास भरिए। पहले भरे हुए श्वास में करने का प्रयास कीजिए। उठिए और कीजिए। 1 2 3 4 5। आएंगे धीरे धीरे वापस। आ जाइए पीठ के बल। लंबा गहरा सांस भरिए और छोड़िए। धड़कन को सामान्य होने दीजिए। श्वास को सामान्य होने दीजिए। अगला अभ्यास करेंगे सेतुबंद आसन का। सेतुबंद आसन के लिए दोनों पैरों को मिलाएं, दोनों हाथ शरीर के साथ लाएं। अब अपनी दोनों टांगों को घुटनों से इस प्रकार मोड़ें कि एड़ियां आपके पृष्ठभाग के नज़दीक लग जाए। अब दोनों हाथों से अपने टखनों को पकड़ें, श्वास भरें और मध्य भाग से धीरे धीरे ऊपर की तरफ उठ जाए। यदि आप अपने हाथ से अपने टखने नहीं पकड़ पाते तो कोई बात नहीं, आप दोनों हाथों को अपने मैट पर इस तरह जमाकर दोनों हथेली पर दबाव बनाकर भी ऊपर उठ सकते हैं। यदि पकड़ सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अब रुके। आपकी ठोड़ी आपके वक्षस्थल से सट जाती है। आसन में रुके 5 सेकंड। 1 2 3 4 5। धीरे धीरे अपनी कमर को नीचे लाएं, दोनों टांगों को सीधा करें, दोनों हाथ आसमान की ओर। लंबा गहरा सांस भरें और छोड़ें। इसके बाद लेते हैं पादरू आसन का अभ्यास। पादरू आसन के लिए दोनों हाथों को मैट पर इस तरह जमा लीजिए, दोनों टांगें साथ में। अब दाई टांग को अधिक से अधिक ऊपर की तरफ उठाइए, 90 डिग्री पर ले आइए अपनी टांग को। और अब आपको इस टांग से बड़े से बड़ा शून्य बनाना है। किस प्रकार? देखिए, टांग को घुटने से मोड़ना नहीं है, बिल्कुल सीधा रखना है और इस तरह से गोल घुमाना है। इस प्रकार 1 2 3 4 5। अब विपरीत दिशा से घुमाएंगे। 1 2 3 4 और ये अंतिम 5। धीरे धीरे ले आएंगे वापस। लंबा गहरा सांस भरिए और छोड़िए। अब यही आवृत्ति बाई टांग से करेंगे। बाई टांग को उठाएं ऊपर 90 डिग्री पर, बिल्कुल सीधा, और घुमाएं। 1, क्रम को याद रखें जिससे दूसरी दिशा में घुमाने में आसानी हो। 2
3, 4 और ये अंतिम 5। अब विपरीत दिशा से घुमाएं। 1, 2, 3, 4 और ये अंतिम 5। लाएंगे वापस। लंबा गहरा सांस भरें और छोड़ें। अब यही क्रिया हम दोनों टांगों से एक साथ करेंगे। तो दोनों टांगों को उठा लें एक साथ ऊपर। अब घुमाएं। 3 की गिनती में हम 3-3 चक्र करेंगे दोनों दिशाओं से। 1, 2, 3। अब विपरीत दिशा से घुमाएं। 1, 2 और ये अंतिम 3। धीरे धीरे दोनों टांगों को लाएं वापस। और अब चलते हैं कफ के लक्षणों की ओर। कफ के लक्षण अर्थात कफ अधिक हो गया है, उसके लक्षण अशांत हो जाते हैं। आप जड़ता का भाव आ जाता है आपके अंदर। शरीर आपका निस्तेज हो जाता है। आलस्य, संधियों में दर्द अर्थात आपको हड्डी की संधियों में दर्द होने लगता है। सफ़ेद पतले दस्त जो कि चिपचिपे होते हैं। आपके शरीर में भारीपन होने लगता है तथा आलस्य आने लगता है। अति निद्रा अर्थात ज़्यादातर नींद आने लगती है। इस तरह के लक्षण आपको दिखाई देते हैं कफ की समस्या में। और अब चलते हैं अपने आज के आसन पर, सिंहासन पर। सिंहासन के लिए आप वज्रासन में आ जाएं। दोनों घुटनों को खोल लें और दोनों हाथों को इस प्रकार रखें कि कलाइयाँ बाहर की ओर हो और उंगलियां अंदर की ओर। दोनों हथेलियों को मिलाकर रखें, 5 उंगलियां मिलाकर रखें। अब गर्दन को अधिक से अधिक ऊपर की ओर और कमर को नीचे की ओर। जिह्वा को बाहर निकालेंगे पूरा कंठ से खींचकर और नेत्र को रखेंगे नासिका के अग्रभाग पर अर्थात दृष्टि को नासिका के अग्रभाग पर रखेंगे और गले से कंठ से मधुर स्पंदन करेंगे। किस प्रकार देखिए, पहले श्वास भरिए, जीभ को बाहर निकालिए और अब कीजिए स्पंदन। इस तरह की आवृत्तियों को दोहराएंगे। अब अपने गले को सहलाया अच्छे से। कफ के दौरान आपके गले में जो सूखापन हो जाता है वह इस क्रिया से समाप्त हो जाता है, क्योंकि हमारी जो ग्रंथियां हैं वो कंपन से सक्रिय हो जाती हैं। तो अब महानतम आसन की बारी अर्थात हंसी का आसन। तो अब महानतम आसन की बारी, हंसी का आसन। तो विश्वास मानिए, जब आप प्रसन्न होते हैं, सकारात्मक होते हैं, तो आपके आसपास का जो वातावरण है वह भी सकारात्मक हो जाता है। और हंसी एक सकारात्मकता का ही एग्जाम्पल है, उसी का उदाहरण है। तो जोर जोर से आपको दोनों हाथ उठाकर हंसना है। जी यकीन मानिए, यदि आप खुलकर हंस लिए तो आपके कफ की समस्या ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ज़्यादातर अस्थमा के रोगी या जिनको कफ की शिकायत रहती है वह हंस नहीं पाते हैं। जैसे ही वे हंसते हैं उन्हें खांसी आने लगती है। तो सार्थक प्रयास के साथ आप हंसिए, सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ हंसिए, आपको आपके कफ की समस्या से निजात मिल जाएगी। तो ज़ोर से हंसिए। और इस हंसी को बनाए रखिए अपने चेहरे पर सदा और हमेशा पॉजिटिव रहिए। PMC हिंदी बदले जीवन।
घर में सत्य का दर्शन